तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं भाई हमारे पास मेस्ट्रो एज 125 सीसी की स्कूटी आ गई है। इसमें हमने किया था सर्विस 8-10 दिन पहले। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, एग्जॉस्ट से साउंड आती है, वाइब्रेशन। जब इसको हम ड्राइव करते हैं ना, इसमें से छन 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 की साउंड आती है। तो अभी इस प्रॉब्लम को हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी हम इसका करते हैं भाई टेस्ट ड्राइव करके आपको इसका साउंड पहले सुना देते हैं। और जो साउंड सुनने में आ रहा है भाई ना, वो है इसका जो एग्जॉस्ट आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर से छन छन की साउंड आ रही है। ठीक है, सुने, ये साउंड है, सुन पा रहे हैं आप? कुछ इस तरीके से साउंड आती है। चलो हम आपको इसका साउंड सुनाते हैं। सबसे पहले हम करते हैं स्टार्ट। स्टार्टिंग वगैरह सब कुछ ओके है। इसमें से वाइब्रेशन की साउंड है। ठीक है, चलो आपको ले चलते हैं भाई, टेस्ट ड्राइव कराते हैं और इसमें साउंड सुनाते हैं किस तरीके से साउंड सुनने को आता है। जो एग्जॉस्ट आप देख पा रहे हैं, इस साइड से साउंड आता है। चलो ले चलते हैं आपको टेस्ट ड्राइव पे। अगर आपके मेस्ट्रो एज में भाई ऐसी साउंड आती है तो आपको चेक कराना पड़ता है प्रॉपर। तो आप ऐसे नॉर्मली चला रहे हैं ना, तो साउंड नहीं आएगी। अभी कोई साउंड नहीं आ रही है। अब जैसे हम जाएंगे ऑफ रोडिंग, तो वहाँ पे साउंड सुनने का मिलेगी। तो फिलहाल एक बार चेक कर लेते हैं ढंग से। जिनकी स्कूटी है वो बोलते हैं भाई जब से हमने सर्विस कराया तब से इसमें से वाइब्रेशन की साउंड आ रही है। हमने इनको बोल दिया भाई कि सर्विस में हमने इंजन ऑयल चेंज किया, फिल्टर किया, बॉडी से रिलेटेड कोई साउंड नहीं है, एग्जॉस्ट से है, एग्जॉस्ट को हमने खोला नहीं। ठीक है भाई, तो साउंड एक बार सुन लेते हैं। ये सुन रहे हैं आप? खरड़ खरड़ सुनो। दोस्तों जब हम मेस्ट्रो एज को चला रहे हैं ना, तो यहाँ से साउंड आ रही है, ऐसे सुन पा रहे हैं। जब हमारी बाइक ऐसे ऊपर अप डाउन होएगी ना सस्पेंशन, तो इसमें से साउंड आएगी, चाहे आप न्यूट्रल चलाएं चाहे आप थ्रोटल लेके चलाएं। ठीक है, न्यूट्रल में ज़्यादा पता चलता है। तो अभी हम भाई इसका एग्जॉस्ट निकालेंगे बाहर को और इसके बाद इसका फिर से चेक करेंगे। ठीक है, जो है नट बोल्ट उसको हम करेंगे टाइट। तो फिलहाल हम चलते हैं शॉप पे लेकर मेस्ट्रो एज, और इसमें जो प्रॉब्लम है उसको हम आपको सॉल्व करके दिखाते हैं किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलो फटाफट निकलते हैं। पहले मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। बैठो, साउंड सुनना। देख रहे हो जी, ये है साइलेंसर से साउंड। ठीक है, ये देखो, ये अब इसके अंदर किसी बच्चे ने या पत्थर पा दी हुई है, या इसका जो अंदर का एग्जॉस्ट की जाली होती है वो वेल्डिंग इसकी छूट गई है। निकालो उसे, खोलो, सफाई करो। नहीं, ये हमारे पास प्रोजेक्टर नहीं होता ना, हमारे पास साइलेंसर रिपेयर नहीं होता है, हमारे पास गैस वेल्डिंग से होगा। ये जो आप साउंड सुन रहे हैं, ये इसके नट भी खुल जाएंगे इसके 3, और ये ढक्कन बाहर निकल जाएगा और खोल के ऐसे पलट जाएगा। हाँ, चलो वो तो मैं कोशिश कर लूंगा ना आपके सामने। यहाँ से इसका वो खोल के ना, हाँ जी, ऐसे काटना कूटना तो बहुत नई स्कूटी है, नई स्कूटी है। ठीक है ना, ये तीनों नट खोल के इसका ये वाला ढक्कन यहाँ से नहीं, तो जो ढक्कन है ना जी, हमारा सुराग सिर्फ इतना है एग्जॉस्ट के अंदर, शायद निकल जाए ना, शायद निकल। कोशिश कर लेता हूँ, कोशिश कर लेता हूँ। ठीक है, बैठो। प्रॉब्लम इसी में है, देखो मैं उस दिन बता दिया था। पीछे बैठते बोले यार नई स्कूटी तरफ क्या हुआ इसमें, ऐसे बोलते। तो आपने देखा दोस्तों, जो प्रॉब्लम इसमें है साउंड आने की, वो है इसके एग्जॉस्ट के अंदर। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके पास मेस्ट्रो एज की स्कूटी, एंटोर, कोई भी स्कूटी है, अगर आपके एग्जॉस्ट से चलते हुए साउंड आ रही है, जैसे ब्रेकर आता है वहाँ पे स्कूटी अप डाउन होती है, तो इसमें एग्जॉस्ट से साउंड आए तो आप एग्जॉस्ट चेक कराएं, क्योंकि इसमें से अगर कोई पत्थर भी जल गया ना, फिर भी साउंड आएगी चलते हुए। कुछ इस तरीके से इसमें स्कूटी में प्रॉब्लम है। अभी हम आपको एक बार इसका साउंड फिर से सुना देता हूँ। इसका जो 14 नंबर का दोनों बोल्ट होता है भाई, उसको हमने ओपन कर लिया है। ओपन कर लेने के बाद अब मैं आपको इसका जो एग्जॉस्ट का साउंड है चेक कराता हूँ किस तरीके से इसमें से साउंड निकल कर आ रही है। साउंड सुने। इसमें दो प्रॉब्लम हो सकती है। एक तो इसमें जो है पत्थर भी जा सकता है, छोटे छोटे टुकड़े, और दूसरा जो है प्रॉब्लम हो सकता है इसका जो एग्जॉस्ट की जाली होती है ना,
वो टूट गई है, मतलब कि निकल गया है, उसका जो बेल्डिंग होता है। टूट सकती है, हो सकता है वो टूटी भी हो। हाँ जी, हाँ जी। तो फिलहाल अभी हमने आपको प्रॉब्लम दिखाया किस तरीके से साउंड आ रही है। अभी इसका जो एग्जॉस्ट है इसको हम बाहर को निकालते हैं, इसके बाद आपको एग्जॉस्ट को चेक करके दिखाते हैं भाई किस तरीके से साउंड आती है। तो मेस्ट्रो एज का जो एग्जॉस्ट है इसको हमने बाहर को रिमूव कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें जो प्रॉब्लम है छन छन की, मतलब कि जब हम इसको चलाते थे तब साउंड आती थी। अब हमने एग्जॉस्ट निकाल लिया है, अब हम आपको इसमें प्रॉब्लम चेक कराते हैं। तो एग्जॉस्ट को चेक कराते हैं भाई, इसको ऐसे चेक करके दिखाओ। साउंड सुने आप, कुछ इस तरीके से साउंड है भाई। अगर आपके स्कूटी में इस तरीके से साउंड आ रही है तो आप एग्जॉस्ट को निकालें, इसके बाद चेक करके चेक करें। तो कुछ इस तरीके से हमने आपको इसमें जो प्रॉब्लम है उसको चेक करा दिया। अभी इसका जो इसमें पत्थर गया है भाई, उसको बाहर को निकालते हैं और देखते हैं किस तरीके से निकलता है। चेक करें दोस्तों, हमने इसकी जो एग्जॉस्ट की कटिंग है इसको करके कंप्लीट कर दिया है। अब आपको इसमें जो पत्थर गया है उसको निकाल कर दिखाते हैं। फाइनली आपको कटिंग देख लें किस तरीके से हमने कर रखा है। इसमें आपको कुछ इस तरीके से कटिंग करवाना है एग्जॉस्ट के अंदर, ठीक है। अब इस पत्ती को पत्थर निकालने के बाद हम वेल्डिंग करा देंगे। चलो निकालते हैं। चेक करें दोस्तों, एग्जॉस्ट के अंदर से आप देख सकते हैं जो बुश आप देख पा रहे हैं, एग्जॉस्ट के अंदर जो जाली होती है ना उसमें लगा होता है, तो जो है टूट कर निकल गया है इसके अंदर। इस करके इसमें से साउंड आ रही थी, जैसे कि हमने आपको बताया भी पत्थर भी डाल दें तो ऐसी साउंड सुनने को मिलेगा। और इसमें से जो भी निकला वो है देख सकते हैं लोहे का, इसके अंदर बुश डाला गया था, मतलब इसके अंदर फिटिंग होती है वो निकल गया, ठीक है। इसको निकाल लेने के बाद इसको हम करते हैं वेल्डिंग। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ठीक है। चलो फटाफट वेल्डिंग कर लेते हैं। आगे हैं गैस वेल्डिंग वाली शॉप पर, एग्जॉस्ट लेकर देखें आप, चेक करें। और अभी हम इसके गैस वेल्डिंग कराते हैं। इसमें क्या निकाला आपने, कार्बन? ओ यार, इसके अंदर से पाइप टूट के उसी में गिर गई थी। अच्छा। छन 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 की साउंड आती थी। अब उसको हमने निकाल दिया है, अभी वेल्डिंग कर दो। तो भाई फाइनली जो है आप देख सकते हैं गैस वेल्डिंग भैया ने कर दिया है। अब इसमें हम आपको दिखा देते हैं, देख सकते हैं सही ढंग से प्रॉपर एक ढंग से इसको आपने वेल्डिंग कराना है। देखें आप, एक लेवल से हमने वेल्डिंग करा दिया है भाई जी से। और इनकी जो शॉप है ना भाई, बिशंबर डेंटर कार एसेसरीज, डेंटिंग और पेंटिंग सारा वर्क है इनका, ठीक है भैया, हो गया। चेक करें आप। ओके। अब इसके ऊपर भाई हम लगाएंगे रेगमार और इसको करेंगे पुट्टी। इसके बाद इस पर हम ब्लैक पेंट मार देंगे। चलो चलते हैं शॉप पे। फाइनली दोस्तों आपने देखा, हमने मेस्ट्रो एज का जो एग्जॉस्ट था उसको भाई कटिंग किया। इसके बाद इसमें जो पाइप टूटी हुई थी उसको हमने बाहर को निकाला। और हम आपको बताना चाहेंगे दोस्तों, अगर आपकी स्कूटी में इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, साउंड आ रही है चलते हुए, न्यूट्रल चला रहे हैं फिर भी ब्रेकर पे साउंड आती है एग्जॉस्ट से, तो आप इसको कुछ इस तरीके से रिपेयर करवा सकते हैं एग्जॉस्ट को, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने आपको दिखाया दोस्तों, अगर आप वेल्डिंग कराते हैं तो यहाँ पे जो है अच्छी तरीके से फीलिंग कराएं। और हमने आपको इसमें पेंट भी करके दिखाया। तो इस वीडियो में इतनी था। अगर आपको वीडियो पसंद आती है मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत। फाइनली दोस्तों आप जो मेस्ट्रो एज देख पा रहे हैं इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। इसमें जो प्रॉब्लम थी वो थी इसका जो एग्जॉस्ट है इसमें साउंड आ रहा था, तो हमने कटिंग किया। इसके बाद उसको दोस्तों निकाला, जो इसमें पाइप टूटी हुई थी आपने देखा, और वेल्डिंग कराया गैस। तो आपको गैस वेल्डिंग कराना है, कभी भी इसको चीड़ा अगर लगवाते हैं ना एग्जॉस्ट में, तो वेल्डिंग कराएं उसको अच्छी तरीके से। आप फिलिंग कराने के बाद दोस्तों पेंट कर दें। आप देखेंगे बिल्कुल पता नहीं लग रहा है कि इसमें हमने कटिंग भी किया था। तो प्रॉब्लम अभी सॉल्व हो गया है, जो इसमें प्रॉब्लम थी साउंड आने की। तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी था। अगर आपको वीडियो पसंद आती है मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।